से देखा नहीं गया कि चिड़िया नलके में से पानी पी रही हैं। तो हमारे घर के सबसे बड़े नीम के पेड़ पर ये बोतल पहले से टांगी हुई थी और आंधी आने के कारण ताले टूट गए। इसके कारण इनके घर भी टूट कर नीचे गिर गए। फिर मैं बिना देरी किए बोतल को उठाकर यहाँ से लेके चल जाता हूँ उस लोकेशन पर जहाँ पर इस बोतल को बांधने वाला हूँ। फिर जग उठाकर पानी भरकर उसके पास लेके आ जाता हूँ। फिर मैं यहाँ पत्थरों पर बोतल को बांधने लग जाता हूँ। फिर फाइनली कुछ देर मेहनत करने के बाद फाइनली मैंने बोतल को बांध ही दिया। फिर इसके अंदर पानी डाल देता हूँ और इसके तहत आज मैंने एक धर्म का काम कर दिया। आप भी घर पर एक धर्म का काम जरूर करें इन चिड़ियों के लिए।